अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं परवरिशा खान और आप देख रहे हैं परवरिशा खान टीवी। फ्रेंड्स, आतिश फिशा के बारे में आपने बहुत सुना तो होगा और देखा भी होगा। इसके फटते और बहते हुए लावे को देखकर एक अजीब सी हैबतनाक कैफियत तारी हो जाना ये आम सी बात है। कुरान पाक पढ़ा जाए तो समझ में आता है कि ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि हाल ही में माहिरीन ज़मीन ने दरियाफ्त किया है कि पहाड़ों की भी अपनी एक अहमियत है और ये ज़मीन में कीलों की तरह गड़े हुए हैं। जदीद माहिरीन अर्ज़ियात का कहना है ये 6378 किलोमीटर है। ज़मीन की सबसे ऊपर वाली सतह ठंडी है, जबकि अंदरूनी सतह पिघले हुए मादे की मानद है जहाँ ज़िंदगी नामुमकिन है। और ये ज़मीन की सबसे बैरूनी परत जिस पर हम आबाद हैं ये बहुत बारीक है। मुख्तलिफ जगहों पर इसकी मोटाई 1 से 70 किलोमीटर तक है। चनाचे ये मुमकिन था कि ज़मीन अपनी पतली परत पर इंतहाई बोझ की वजह से डगमगा जाती है, जिसका एक अमल बल पड़ जाना, जिसके नतीजे में पहाड़ बनते और ज़मीन को इस्तेहकाम मिलता है। लिहाजा इसकी वजह से ही पहाड़ों को मेखों की तरह बना दिया गया है कि ज़मीन का तवाज़ुन बरकरार रहे। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, क्या ये सच नहीं है कि हमने ज़मीन को फ़र्श बनाया और पहाड़ों को मेखें। फ्रेंड्स, आतिश फिशा की कई इक़साम होती हैं। नंबर 1 ज़िंदा आतिश फिशा, नंबर 2 खुफ्ता आतिश फिशा, नंबर 3 मुर्दा आतिश फिशा। ज़िंदा आतिश फिशा जिससे मादे का अखराज वक्तन फ़वक्तन होता रहता है, हर थोड़े वक्फे के बाद इसका लावा निकलना शुरू हो जाता है। नंबर 2 खुफ्ता आतिश फिशा। फ्रेंड्स, कुछ आतिश फिशा ऐसे भी होते हैं जो काफ़ी अरसे तक खामोश रहते हैं, फिर अचानक ही इसमें आतिश फिशानी का अमल शुरू हो जाता है। नंबर 3 मुर्दा आतिश फिशा। आतिश फिशाओं को जब देखा जाता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई आग की बला है और पलक चमकते ही सब कुछ जलाकर खाक कर देगी। और इसके फटने से लावे के बहने की रफ्तार 7 मीटर फी सेकंड होती है। इसकी तपश का दर्जा हरारत 22 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। इसको ज़मीनी जिन भी कहा जाता है। 1980 में साइंसदानों ने ऐसे बैक्टीरिया दरियाफ्त किए जिनकी मौजूदगी पानी को मज़ीद गर्म रखने का बाइस बनती है। ये दरियाफ्त नाकाबिल तसव्वुर भी है। बैक्टीरिया का DNA टेस्ट करने के बाद ये बात साबित होती है कि अच्छे वाले दर्जा हरारत को गिराने में ये बैक्टीरिया बुनियादी किरदार अदा करता है और इसका दर्जा हरारत 80 फ़ारेनहाइट होता है। एक तहकीक में ये साबित हुआ है कि इन बैक्टीरिया में अक्सर तादाद ऐसी भी थी जो कम गर्म पानी में ज़िंदा नहीं रह सकती और इसका दर्जा हरारत 80 फ़ारेनहाइट होता है। इसके अलावा आतिश फिशा पहाड़ों का लावा पानी में 2 किलोमीटर तक जाकर पानी का दर्जा हरारत ख़तरनाक हद तक बढ़ा देता है, जिससे ख़तरनाक गैसें और जहरीले मादों का ज़हूर होता है। इसके अलावा ऐसे आतिश फिशाओं का भी पता चला है जो कि समंदर की तह में होते हैं। इनका बहने वाला लावा समंदर में 45 किलोमीटर तक जाता है। जब साइंसदानों ने इस लावे का पता लगाने के लिए कैमरे इसके अंदर वाली तह में डाले तो वो ये देखकर कुदरत के करिश्मे को हैरान रह गए। ना तो इस लावे ने समंदरी माहौल को जहर आलूद किया और ना ही आबी मखलूक को कोई नुकसान दिया। यहाँ तक बड़ी शार्क फिश से लेकर जेली फिश तक सब महफूज थी। इस लावे से एक मादा फटता है जिसको गंधक कहते हैं, जबकि यह बारूद और माचिस बनाने के काम आता है। हिस्ट्री के मुताबिक इन आतिश फिशाओं से इन इलाकों और कौमों की बदतरीन तबाहियाँ हुई हैं। देखने में ये बज़ाहिर आतिश फिशा हैं, लेकिन फ्रेंड्स ये अल्लाह की तरफ से आने वाला बदतरीन अजाब है, जो कि बुतों और शैतान के पुजारियों पर यह अजाब नाजिल होता है। मिलते हैं इसी तरह की मज़ीद वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।